गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, क्लास 5th मोरल वैल्यू लेसन नंबर 4। ओके, हमारा मोरल वैल्यू का आज हम लेसन नंबर 4 रीड करेंगे। एंड दिस इज़ द स्टोरी अबाउट तितिभा बर्ड्स एंड द सी। ओके, तितिभा बर्ड्स का एक जोड़ा है और समुद्र की ये कहानी है। ओके, Somewhere in the world on a seashore there lived a pair of Titibha birds, husband and wife. In the course of time, the female Titibha bird was expecting a family. As the time to lay eggs came near, she said to her husband, "My dear, it's almost time for me to lay my eggs. Look for some good safe place where I can lay them." "Dearest," said the male Titibha birds, "this coast is very nice. You can lay the eggs here." "But," said she, "on night when the moon is full, the sea here sends its waves so high that they can drag off even a wild elephants. No, find some better place away from here." ओके, एक तितिभा बर्ड्स समुद्र के पास दुनिया के किसी छोर पर समुद्र के किनारे एक तितिभा बर्ड्स का एक जोड़ा रहता था, जिसमें पति पत्नी दोनों रहते थे। समय बीतते बीतते दोनों ने अपना परिवार आगे बढ़ाने का सोचा और जो तितिभा बर्ड्स जो फीमेल बर्ड थी वो क्या था, उसका अंडे देने का समय बहुत नज़दीक आ रहा था। तो जैसे ही उसका समय नज़दीक आया तो उसने अपने पति से बोला कि अब जो है समय आ गया है कि मैं अपने अंडे दूं, तो उसके लिए कोई अच्छी सी सुरक्षित सी जगह ढूंढो जहां मैं अंडे दे सकूं। तो उसके मेल तितिभा बर्ड ने बोला कि ये जो समुद्र का तट है ये बहुत अच्छा है, तुम यहाँ पर अपने अंडे दे सकती हो। पर जो फीमेल तितिभा बर्ड थी वो बोली कि जब यहाँ पर चांद, जो पूरा चांद होता है, तब यहाँ पर जो वेव्स होती हैं, समुद्र की जो लहरें होती हैं, बहुत ऊंची उठती हैं और यहाँ पर कुछ जंगली हाथी भी आते हैं। नहीं, तुम तो कुछ इससे अच्छी, कोई इससे भी बेहतर जगह ढूंढो जहाँ पर मैं अंडे दे सकूँ। ना पेज नंबर 20। When the male birds, Titiba bird, heard this, he laughed and said, "What a thing say! The sea would not dare harm my children. Lay your eggs here and stop worrying." Now the sea heard this and thought to himself, "What kind of impudence is this from a bird the size of a worm for fun? I will take away from him his eggs and see what he does." In the course of time, the female Titiba laid her eggs. जो मेल तितिभा बर्ड था वो उसकी बातें सुनकर हंसने लगा और कहता है, "क्या बोल रही हो? व्हाट अ थिंग से! ये समुद्र में इतनी हिम्मत कहाँ से आई कि वो मेरे बच्चे को कोई नुकसान पहुँचा पाएगी? तुम तो अपने अंडे यहीं पर दो और चिंता करना बंद कर दो।" जो समुद्र था वो उन दोनों की बातें सुन रहा था और वो अपने आप में सोचता है कि क्या मेरी लहरें इतनी कमज़ोर हैं जिसका ये लोग मजाक उड़ा रहे हैं। मैं अब इनके अंडे जो हूँ ले जाऊँगा, मैं भी देखता हूँ कि ये क्या करते हैं। समय नज़दीक आया, फीमेल तितिभा ने अपने वहाँ पर अंडे दे दिए समुद्र के तट पर। One day shortly afterwards, when the two birds had flown off in search of food, the waves of the sea came higher and higher and swallowed up the eggs. When the birds returned, the female went to her nest and found it empty. She wept bitterly and said to her husband, "You fool, the waves of the sea have swallowed my eggs. I asked you to find some other place for me to lay them, but you stupid thing that you are would not listen to me." एक दिन दोनों बर्ड्स जो थे खाने की तलाश में जो वहाँ से उड़ जाते हैं और तभी जो नदी के किनारे तभी नदी की जो लहरें थी वो बहुत ऊंची उठती हैं और उसके अंडों को बहा ले जाती हैं। और जब दोनों बर्ड्स वापस घर आते हैं और फीमेल बर्ड जो होती है वो अपने घोंसले में अपने अंडों के पास जाती है, देखती है कि उसका घोंसला तो बिल्कुल खाली पड़ा है, जिसे देखकर वो रोती है और बहुत ही गुस्से में कड़वाहट के साथ अपने हस्बैंड से बोलती है कि तुम बेवकूफ़,
तुम्हारी वजह से देखो आज मेरे अंडे चले गए। मैंने तुमसे कहा था कि ये जो लहरें हैं वो मेरे अंडों को बहा ले जाएंगी, और मैंने कहा था कि इससे बेहतर कोई जगह ढूंढो जहाँ पर मैं अंडे दे सकूँ, पर तुम्हारी बेवकूफ़ी की वजह से तुमने मेरी बात नहीं मानी, तुमने मेरी बात नहीं सुनी। बट माई डियर सेड द मेल तितली बर्ड, डू यू थिंक आई एम स्टूपिड? यू विल सी हाउ ब्रिलियंट आई एम व्हेन आई ड्राई अप द सी। हाउ कैन you dry up the sea? Retorted the female Titiba bird. But my dear, said the male Titiba bird, don't talk like that. Even when you are small, but if you are zealous, you don't talk like that. Even when you are small, but if you are zealous, you can overcome even the strongest opponents. And so continued the male Titiba bird, I shall dry up the whole sea by sucking it up in my beak. तो जो मेल बर्ड होता है वो बोलता है, माई डियर, तुम्हें क्या लगता है मैं बेवकूफ़ हूँ? अभी देखो तुम्हें पता चलेगा कि मैं कितना समझदार हूँ जब मैं इस समुद्र को सुखा दूंगा। उसकी जो फीमेल बर्ड होती है वो पूछती है, तुम इतने से हो, तुम ज़रा से हो, और तुम इस समुद्र को कैसे सुखाओगे? एंड सो कंटिन्यूड द मेल तितिबा बर्ड, आई शैल ड्राई अप द होल सी। पर वो बोलता नहीं, मैं तो अपनी बीक से, अपनी चोंच से जो हो इस पूरे समुद्र को चूस लूँगा और इस समुद्र को सुखा लूँगा। My dear fellow, said his wife, how could you suck up the sea when the river like Indus